हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जब भी अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करते होंगे किसी गेम के वीडियो बनाने के लिए या किसी भी वीडियो बनाने के लिए, तो आपका मोबाइल का साउंड और आपका खुद का साउंड नहीं आता होगा। इस प्रॉब्लम का आज हम सोल्व करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इससे ओपन करना होगा। ओपन करते ही आपको यहाँ में एस कैप्चर का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हैं, ये रहा। बस आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना होगा। लॉन्ग प्रेस करते ही आपको कुछ इस प्रकार ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। यहाँ में रिकॉर्ड वॉइस का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस डू नॉट डिस्टर्ब का आपको ऑप्शन दिया हुआ है। अभी मेरा यह रिकॉर्डिंग हो रहा है, इसीलिए इसको ऑन ऑफ का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। आप देख सकते हैं, आपको कुछ इस प्रकार ऑप्शन मिलेगा, बस आपको इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करते ही आप जब भी किसी भी चीज़ का वीडियो बनाएंगे अपने मोबाइल से, गेमिंग का या कुछ का भी वीडियो, तो आपका खुद का वॉइस और मोबाइल का वॉइस दोनों ही आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर हो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो लाते रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।